अस्सलामुअलैकुम प्यारे भाइयों, कैसे हो आप सब? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग भी ठीक होंगे, तो मैं भी ठीक हूँ। तो आज हम खड़े हैं देरा सिटी सेंटर के करीब। यहाँ पे गेस्ट लेके आया हूँ तो उसका वेट कर रहा हूँ। वो सामने देरा सिटी सेंटर है और ये यहाँ पे एक पार्क है। बहुत मज़ेदार पार्क है देरा सिटी सेंटर के नज़दीक। तो अजान हो रहा है तो इसी वजह से इंशाल्लाह फिर बात करेंगे। और ये देखो ये पार्क। तो बस यहाँ पे लोग घूमने आते हैं जब ड्यूटी से पारे होते हैं ना। आपको तो पता है कि दुबई में तो बस सिर्फ ड्यूटी है और बस यहाँ पे एक दिन का छुट्टी मिलता है और तो बस ड्यूटी है और ड्यूटी है। तो ड्यूटी के बाद यहाँ पे लोग आते हैं थोड़ा सुकून के लिए, यहाँ पे घूमते फिरते हैं। तो बहुत अच्छा पार्क है। अभी मेरा गेस्ट आ गया तो चलो फिर इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम जी भाइयों। तो आज हम अभी घूमे तो बस इधर बैठ गए कि चलो थोड़ा फ्रेश हो जाए, बाहर निकल गए अभी नाश्ते के बाद। तो बस अभी इंशाल्लाह ऊपर जाते फिर थोड़ा आराम करेंगे, क्योंकि हमारे काम में छुट्टी नहीं होती। तो अगर छुट्टी मिल जाए ना तो उसमें आराम होना चाहिए, क्योंकि हमारा पता नहीं चलता। बुकिंग आ जाता है तो बुकिंग में अगर बिज़ी हो गए तो फिर तकरीबन 24 घंटे भी ड्यूटी करते हैं, 48 घंटे भी ड्यूटी करते हैं। तो इसी वजह से इसमें आराम बहुत ज़रूरी है। तो बस अभी ऊपर जाते हैं रूम पे, लेकिन चलो आपके साथ थोड़ा मुलाकात हो गई तो इंशाल्लाह फिर नमाज के लिए वो सामने मस्जिद है। ये तो आपने पहले वीडियो में देखा होगा। कल रात को यहाँ पे एक पाइन भी पड़ गई। यहाँ पे अभी अगर गाड़ी को बगैर पार्किंग खड़ा करोगे तो फिर फाइन पड़ता है। पहले कुछ नहीं था लेकिन अभी मसला पड़ता है। तो 500 का फाइन दिया गया। पाकिस्तानी जो है ना कम से कम 30,000 रुपये। तो ये यहाँ पे जो है ना अभी लोग यहाँ पे रेस्ट वगैरह करेंगे। ये देखो तो अभी सिस्टम बराबर करता है। ये देखो ये टावर लगाया मोबाइल का जो पाकिस्तान में होता है ना वो बड़ा टावर होता है। यहाँ पे ये टावर है। ये गाड़ी में बस यहाँ पे फिट किया होता है और बस गाड़ी यहाँ पे खड़ा होता है। इसका नाम है इत्तिसालात। तो यहाँ पे अभी आज काम चल रहा है तो पार्किंग वगैरह का भी मसला है। ये देखो ये गाड़ियाँ सारी इधर खड़ी है। आज ये चीज़ नया लगा दिया ये वाला, तो इसी वजह से अभी इसका सेटिंग कर रहा है। तो इसी वजह से यहाँ पे पार्किंग नहीं है।
دا خو به نه هلیکاپټر راغلی نو دې راته هم پارکینګ بند کړو سلور دی دا ریسک یو دی که نه بچې دې را راشي دا یو بچی ریسک یو دی دا ریسک یو دی امبولانس غونډه کې دی که چېرته څه وشي راوشي که نه همدې پورې دی ځان رسوي دا به یو میاشت وي که نه ژاړي راځه چې هغه ځای پورې ورشو نو وړوکي له به هم ورشو که نه بیا به راځو داسې ابودي پورې ورشو که نه وړوکي ها خبرې هلو السلام علیکم سر څنګه ښه بس دا څه توجیه غدي د هلیکاپټر ته بوټ او کوم خو حساب پکې نه لګي سینه نو د بیسمنټ کې د بیسمنټ باندې حساب له ځان ته لګي او بل څه بعد دا تاسو پر تاسو د دې لپاره دا هلیکاپټر ته کار کوي دا وړي ته د سودان دی او موږ خو نمبر زه ته ورسېږو مشره مشره جون خواندې تر کوم سره نمبر کې شته دا هغه